So, greetings to everyone. This is Anushka from Example, a student-driven platform to help you crack your NEET exams hassle-free. Today, we have Dr. Aditya Kumar Verma with us, currently in first year of MBBS and pursuing his degree from the prestigious Atal Bihari Vajpayee Medical College. It's a pretty renowned college which needs no prior introduction, and it goes without saying the level of effort required to get in. Very heartily congratulations, Dr. Aditya Kumar Verma, for your achievement. I'm sure the Thank journey you. Must not have been very easy. So, without any further ado, let's begin with our interview. So, my first question to you is, what was that motivation which inspired you to become a doctor? Initially, when I was in the class 11th, I don't have any much motivation to do like profession like a doctor. And I was really enjoying the subject, like physics and chemistry. And after just to like हाँ डॉक्टर बस बन इतना नहीं सोचा कि डॉक्टर बनना है ऐसे बस आई वाज डूइंग लाइक सब्जेक्ट फिजिक्स एंड आई रियली एंजॉयड दैट पार्ट एंड नाउ आई एम डूइंग एमबीबीएस सो इट्स गुड. Okay, so you love the subjects like physics, chemistry, and bio. Yeah, And really. yeah, very good. So what method of study did you adopt while studying? Not very specific to be honestly, like if like physics, there is a chapter called magnetism matter. It's like theory chapter, so read it thoroughly. And like some is numerical chapter, so I'm not very specific ki sabko same jaise padhna hai, pehle theory kar liye, fir main pehle matlab pehle practice karta hu questions, dekhta hu pehle notes padh liye, fir questions karne ki try karta hu. Fir aur bio mein bhi same hai, matlab ki NCERT questions se pehle samajhna hai, matlab kaise kaise, matlab questions प्रीवियस में कैसे आ रहे क्वेश्चंस, फिर उसके बाद रीडिंग करनी है एनसीईआरटी थोरली. So, may I know how did your typical day look like while you were preparing for your NEET examinations? मैं आई वेक अप इन द मॉर्निंग इन द 9 o'clock एंड सम वर्कआउट लाइक एक्सरसाइज मैं घर पे करता था 1 hour एंड स्टडी 2 hour एंड देन लंच एंड देन स्टडी and then next time like 7 o'clock next time and then 1 hour study and 9 o'clock it's dinner time and then I next same schedule I followed. Like आपका एक basically routine था जो आपने हर दिन follow किया. Yeah. So like well, may I know what is your weakest area and how were you able to overcome it? सबका ही वो सबका कॉमन एरिया होता है वीक लाइक फिजिक्स. मेरा ही वो वीक ही था थोड़ा. 11 12 में बहुत वीक था मेरा. मतलब मैंने क्वेश्चन जो मैं करता था मतलब उसको सोच मतलब लॉजिकली सोचता ही था. मतलब बस क्वेश्चन हो गया तो मैं उसको फिर रिवाइज भी नहीं करता था बाद में. एंड देन प्रॉब्लम इसलिए मेरे साथ होने लगी कि मैं रिवाइज नहीं कर रहा हूँ उन चीज़ों को, तो वो मिस हो जा रही थी बार बार में से एग्जाम टाइम पे. फिर मैं मिस करता जा रहा था. फिर मैंने जब ड्रॉप किया मतलब फर्स्ट फर्स्ट ड्रॉप अटैम्प्ट मेरा सेकेंड अटैम्प्ट है, तो मैंने जब ड्रॉप किया था देन मैंने सब चीज़ें बहुत इंश्योर रखा कि जो क्वेश्चन कर रहा हूँ वो बाद में रिवाइज भी करूँगा. तो मैं मतलब जैसे कोई वीक एरिया फिजिक्स ही होती है मेनली, बायो तो हो जाती है एंड में भी, और इन केमिस्ट्री भी थोड़ी थ्योरी पार्ट होता है तो उसको भी याद ही करना होता है, रिविजन करना होता है. लेकिन फिजिक्स थोड़ा मतलब लैग कर जाती है अगर एग्जाम में थोड़ा बहुत, इसलिए हमेशा रिवाइज करना होता है. या So, like जब आप पढ़ाई करते होंगे तो बहुत सारे प्रेशर्स आते होंगे विच लाइक प्रेशर्स अराइजिंग ड्यू टू स्टडीज, तो आप वो प्रेशर्स को कैसे मैनेज कर सके? या प्रेशर तो आते हैं लाइक जब मैंने एग्जाम दिया एलन का कोई मॉक टेस्ट दिया और कुछ कुछ बहुत टफ आते थे मतलब उसके उनके मॉक टेस्ट, तो बहुत ही प्रेशर लगता था कि ऐसा कैसे हो रहा है एग्जाम, हो सकता है फिर कि टफ ना आए उनके पैटर्न को देखे, क्योंकि सम इंस्टीट्यूट आर लाइक प्रेडिक्टिंग द लेवल्स ऑफ नीट एग्जाम सम स्टैंडर्ड. सो मैं टेंस प्रेशर तो होता था, लेकिन फिर वही सोचता था कि जो गलती करी है मतलब इस क्वेश्चन पेपर में उसको अच्छे से थॉरली कर लेता हूँ मतलब, और जो वीकनेस है उस पेपर में सो डैट कि अगर नेक्स्ट टाइम वही सेम पेपर आए तो 720 स्कोर हो, तो वही बहुत करता था मैं. अच्छा. लाइक व्हाइल स्टडीिंग देयर आर वेरियस प्रॉब्लम्स एंड डिफिकल्टीज व्हिच अराइज, राइट? सो हाउ आर यू या एबल टू मैनेज दोस डिफिकल्टीज? मैन लाइक आई हैव सेट अप अ सर्टेन मेथड लाइक फॉर फिजिक्स
मैं पहले क्या करता था, लाइक कोई वीक मेरा चैप्टर है लाइक रे ऑप्टिक्स, सो रे ऑप्टिक्स के मैं सबसे पहले नोट्स रिवाइज करता था, पूरे अच्छे से नोट्स रिवाइज हो गए, फिर उसके बाद मैं क्वेश्चन देखता था विच माई सर हैज गिवन टू मी, सम क्वेश्चन लाइक प्रीवियस ईयर फ्रॉम द ए आई ट्रिपल ए एंड नीट एंड सम, फिर उसके बाद मैं देन उसके बाद फिर मैं रिवाइज दोबारा ही करता था, मतलब वही सेम क्वेश्चन 1.5 महीने बाद, कि ताकि वो याद रहे मेरे को अच्छे से वो क्वेश्चन, क्योंकि सम क्वेश्चन आर रियली इंपॉर्टेंट एंड एट द एंड ऑफ द एग्जाम यू यू मस्ट रिमेम्बर, यू मस्ट रिमेम्बर लाइक मैथड कि कैसे किया है वो सारे क्वेश्चंस, लाइक आप एंड टाइम पे फॉर ए टाइम केमिस्ट्री एंड फॉर ए केमिस्ट्री केमिस्ट्री में फिजिकल केमिस्ट्री में भी ये था कि नोट सबसे पहले पढ़ते हैं, फिर उसके बाद एनसीईआरटी के क्वेश्चन भी उसके करने हैं फिजिकल केमिस्ट्री के, जो मैं मेंशन करना भूल गया, जैसे फिजिकल केमिस्ट्री में क्या है कि उसमें नोट्स से कर लिया, जो टीचर नोट्स दिए हैं उसके क्वेश्चन रिवाइज किए एंड देन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एंड एट द एंड फिर एनसीईआरटी क्वेश्चंस करने के, एनसीईआरटी थोड़े टफ होते हैं, उसको टाइम लगता है काफी करने में। लाइक आप टाइम टू टाइम रिवीजन भी करते थे क्वेश्चंस का. सो लाइक जब आपके एग्जाम्स चल रहे थे नीट के, तब कोविड का टाइम भी था, तो लाइक हाउ वुड यू एबल टू यू नो कोप अप विद द स्टडीज विद कोविड सिचुएशन. दैट टाइम व्हेन द सेकेंड वेव वाज, आई मीन द इनिशियल टाइम आई गॉट इन्फेक्टेड विद द कोविड-19, सो माय ऑलमोस्ट 2 एंड 3 वीक्स वाज लाइक पढ़ाई बहुत कम हो पा रही थी उस टाइम, मतलब हल्की हल्की हो पा रही थी कि बहुत वीकनेस हो रही थी बॉडी में, तो लेकिन उस टाइम मैंने ये सोचा था कि जब कोविड आया तो जेई के क्वेश्चंस करेंगे, मतलब प्लान था थोड़ा, तो मतलब पहले से थोड़ा माइंडसेट बनाना होता है कि जैसे मैंने जब ड्रॉप लिया तो मेरा प्लान था कैसे कैसे क्या सेटअप करना है, तो जैसे मैंने पहले क्या किया कि जब इनिशियल टाइम जब नीट का एग्जाम हुआ सितंबर में 2020 का, तब तो मेरा अच्छा नहीं गया था, फिर रिजल्ट आया उसके बाद डिसअपॉइंटमेंट है कि मेरे एक्चुअली फर्स्ट अटैम्प में 580 मार्क्स थे एंड 30,000 के अराउंड रैंक थी मेरी, तो माई फैमिली वाज सेइंग कि एक बार दोबारा नेक्स्ट टाइम करके देखते हो जाए इस बार क्लियर, तो मैंने कहा ओके, तो फिर मैंने पूरा अच्छे से मतलब शेड्यूल बनाया था कि पहले मैं इस बार थ्योरी जो वीक है पहले वो स्टार्ट करता हूँ, तो मैंने वीक से देखना स्टार्ट करा, फिर मेरा प्लान था कि मई और अप्रैल के टाइम पे एक एक्चुअल एग्जाम, उस टाइम हम एवरी वन वॉज एज्यूमिंग एग्जाम हमारा हो जाएगा अगस्त में, तो मैंने भी यही सोच के अपना शेड्यूल बनाया था कि अप्रैल और मई में मैं करूँगा जेई मेन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो उस टाइम वही मैंने करे थे, उस टाइम मेरे को कोविड हो गया था तो थोड़ा डिले हो गया करने में, लेकिन कोई एट द एंड हो गया, कोविड के तो कोविड से सिचुएशन मतलब हाँ कोविड मतलब ऐसा ऐसा अगर हमने अपने अंदर मतलब वो अगर है कि मतलब ये करनी चाहिए तो इट डजेंट मैटर, कोविड फिर लाइक लाइक बाहर ही है हमें मतलब, जिद होनी चाहिए करने की कि हमें करना ही है. या समवॉट सो लाइक आदित्य, आप फ्यूचर नीट एस्पायरेंट्स वुड लव टू नो लाइक व्हाट वाज योर पेरेंट्स रिएक्शन व्हेन दे लर्नड दैट यू स्कोर्ड सच अ ग्रेट मार्क्स एंड रैंक एंड सून यू वुड बिकम अ डॉक्टर. दे वर रियली हैप्पी एंड माई मॉम सेड कि सबको अब सबको वो खिलाएंगे मिठाई अब ये एंड मैंने बोला इतने अच्छे मार्क्स नहीं है एक्चुअली व्हेन आई सॉ द मार्क्स आई वाज रियली आई वाज रियली हैप्पी कि माई मार्क्स 670, बट व्हेन आई सॉ द रैंक आई वाज रियली डिसअपॉइंट कि इतने मार्क्स में इतने रैंक, इतने इन्फ्लेशन कैसे हो गया इस बार, तो एट दैट टाइम बट एवरी वन वॉज रियली हैप्पी कि आई गॉट कॉलेज इन द माई होम सिटी न्यू दिल्ली। Good to know, really good to know. So, like Aditya, there were almost 15 to 20 lakh students who gave CET 2021, and of course, everyone must have prepared well. But what did you do differently, you know, which resulted in your success? मैंने एक चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट मैंने रखी थी कि कंसिस्टेंसी मतलब रखी थी मैंने लास्ट के 3-4 महीने, मैं मतलब मैं जो शेड्यूल था मैं उसी के स्टिक अराउंड था, मैं थोड़ा शेड्यूल पे शेयर करता हूँ मेरा कैसा था, लाइक मैं 9 बजे उठता था फिर 9 से 10 एक्सरसाइज कर लेता था उससे सो डैट आई फील फ्रेश एंड उसके बाद मैं 11 से 1 थोड़ा ब्रेकफास्ट किया तो 10:30 बन जाते 10:30 एंड उसके बाद 11 से 1 मैंने पढ़ाई करी, फिर लंच किया, फिर 2 से 7 में पढ़ाई करता था, मतलब उसके बीच थोड़ा थोड़ा कुछ स्नैक्स ले लिया ऐसी, लेकिन पढ़ाई करता है 2 से 7 फिर एंड देन उसके बाद थोड़ा मतलब 7 से 8 कुछ चाय पी लिया ऐसी कुछ, फिर से
8 से 9 फिर से पढ़ाई 1 घंटा, फिर खाना, फिर सो जाता था बस। एंड समटाइम्स मैं 11 से 12 भी थोड़ा रिवाइज कर लेता था जो आज का पढ़ा है पूरे दिन, ताकि अगर कोई चीज टफ है तो एक बार दोबारा देख लूँ, मतलब भूलूँ ना। ऐसा कभी कभार करता था मैं, ऐसा बोलते हैं यूट्यूब पे, मैंने देखे थे कि वो कहते हैं रोज करना चाहिए, लेकिन होता नहीं पॉसिबल जल्दी रोज, मतलब थोड़ा सा लेजीनेस पूरे दिन, ये पढ़ने के बाद लेजीनेस से आने लगती थोड़ी, या तो सोचते सो जाए, तो इसलिए फिर कभी कभार करता था। लेकिन तो इंश्योर रहना चाहिए कभी कभार, मतलब जो चीज इंपॉर्टेंट लगे उसको पढ़ लें अच्छे से, लास्ट में थोड़ा देख लें एट द एंड ऑफ डे। मतलब आप अपना रोज एक नॉर्मल रूटीन फॉलो करते थे या लाइक सो लाइक व्हाट हेल्प यू टू फोकस द मोस्ट ड्यूरिंग प्रिपरेशन ऑफ नीट. ड्यूरिंग मैं जो शेड्यूल ड्यूरिंग द टाइम 2 to 7, इट फील्स लाइक दे वेरी कॉन्टिन्यू, नो ब्रेक एट ऑल। लाइक सो मैं क्या करता था कि मतलब जैसे पढ़ रहा हूँ तो लाइक 5 बज गए, थोड़ा पढ़ने पढ़ते मैं पियानो म्यूजिक सुनता था। एक्चुअली आई एम ए रियली बिग फैन ऑफ क्लासिकल पियानो म्यूजिक्स एंड माई हॉबी इज ऑल्सो लाइक प्लेइंग द पियानो, सो इट वॉज लाइक गुड टू मी। लाइक मैं वोकल सॉन्ग, इंस्ट्रूमेंटल सॉन्ग भी पसंद थे इसलिए, तो म्यूजिक सुनता था एंड बस म्यूजिक ही सुनता था, थोड़ा पढ़ता भी रहता था, थोड़े म्यूजिक सुन लिए ऐसी इंग्लिश सॉन्ग वो सब, थोड़े स्मूथ सूदिंग सॉन्ग काइंड ऑफ। सुनते हैं तब लाइक यू फील फ्रेश फॉर ना फॉर योर फर्दर स्टडीज. या या आई फील लाइक लेस स्लीपलेस, नींद बहुत ज्यादा आ रही है या ऐसा लगे इसलिए। सो लाइक आपने एनसीईआरटी के अलावा और कोई बुक्स रेफर की है प्रेपरेशन के समय. या मैंने फिजिक्स के लिए जेई मेन की प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की एक बुक आती है उसकी, डीसी पांडे की, वो प्रेफर करी थी। एंड एससी वर्मा मैंने 11th 12th में करा था एक्चुअली, उसके बाद मैंने नहीं किया क्योंकि मतलब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए तो वो थोड़ी टफ हो जाती है, लिए कॉन्सेप्ट के लिए अच्छी है वो किताब। तो मैंने 11th 12th में थोड़ी एससी वर्मा करी थी, लेकिन जब मैं ड्रॉप ईयर में था तो मैंने जेई मेन के प्रीवियस ईयर करे, वो काफ़ी अच्छे हैं, मतलब काफ़ी इफेक्टिव क्वेश्चन थे, मतलब एक एक हर एक क्वेश्चन पे आई गेस मेरे को टाइम 20 आधा घंटा लगता था सॉल्व करने में, बट लाइक कि मज़ा आ रहा है, मतलब अच्छे क्वेश्चन है काफ़ी। आई थिंक ये टेस्ट मैंने शुड ट्राई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। So, like, what was your last moment strategy before your NEET exams? मैंने मॉक टेस्ट सॉल्व करे थे लास्ट मंथ के स्टार्ट, मतलब लास्ट मंथ में मैंने रोज 3 मॉक टेस्ट आई गेस में सॉल्व कर रहा था, और जितनी भी जो मॉक टेस्ट दे रहे थे, जितने भी क्वेश्चंस जो गलत हो रहे थे मेरे से, मैं उनको मतलब लिख लेता था किसी अपने कॉपी में, एक मैंने सेपरेट कॉपी बनाई थी एग्जाम के लिए, कि मतलब इसमें कोई भी गलत क्वेश्चन हो या कोई अच्छा क्वेश्चन है थ्योरी, बेसिकली फिजिक्स के तो मैं वही क्वेश्चन नोट कर लेता था जो थ्योरी के क्वेश्चन होते हैं, कि न्यूमेरिकल में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आ रही थी, और थ्योरी क्वेश्चन में थोड़ी प्रॉब्लम आती है उसके लिए मतलब एनसीईआरटी रीड करनी पड़ती है, तो वो मैंने थोड़ा बहुत कम किया था, लेकिन इसलिए बस यही किया था मैंने। और केमिस्ट्री एंड बायो की बात करता हूँ थोड़ी, केमिस्ट्री में जैसे मॉक टेस्ट दे रहा था तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है बस इनऑर्गेनिक में, याद तो जितना रिवाइज कर सको उतना बेटर, इनऑर्गेनिक का यही प्रॉब्लम है। एंड ऑर्गेनिक जब क्वेश्चन आते हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मस्ट है, प्रीवियस ईयर हो जाएंगे तो मॉक टेस्ट के क्वेश्चन थोड़े ईजी लगेंगे, क्योंकि ज़्यादातर मॉक टेस्ट में जो ऑर्गेनिक क्वेश्चन होते हैं वो प्रीवियस ईयर के ही होते हैं। एंड फिजिकल के लिए मैंने एन अवस्थी की बुक करी थी रेफर, आपने पूछा था, मैं एन अवस्थी मेंशन करना भूल गया। फिजिकल केमिस्ट्री एन अवस्थी बुक है जिसमें मैंने सिलेक्टेड चैप्टर करे, लाइक इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो केमिस्ट्री करी थी आई गेस, एंड आयनिक इक्विलिब्रियम किया था एंड सॉल्यूशन किया था। लाइक आपने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए जो आपको बहुत या काम में आए. ओके सो या लाइक व्हाट वुड बी योर पीस ऑफ एडवाइस टू द स्टूडेंट्स हु आर करंटली इन देयर 11th 12th एंड एज वेल एज रिपीटर्स. फर्स्टली 11th 12th से, मैं तो पहले 11th 12th में सजेस्ट ये करूँगा कि मतलब अच्छे अच्छे क्वेश्चन पहले सॉल्व, मतलब टाइम अभी ज़्यादा होता है 11th 12th में, तो अच्छे अच्छे क्वेश्चन ट्राई करने, लाइक प्रीवियस ईयर में स्टार्टिंग में नहीं करने, प्रीवियस ईयर तो एकदम होते हैं कि मतलब उसे पता चलता है कैसे क्वेश्चन के पैटर्न है, पहले हमें एक्सप्लोर करनी चीज़ें क्वेश्चन कैसे कैसे आते हैं, लाइक जे एस सी वर्मा ट्राई करी एंड डी सी पांडे भी ट्राई करी, डी सी पांडे नीट की ट्राई करी, एंड अगर डी सी पांडे जेई की ट्राई करनी है तो मैं सजेस्ट करूंगा रे ऑप्टिक्स जरूर करना, रे ऑप्टिक्स एंड वेव ऑप्टिक्स की।
वॉल्यूम आती है वो जरूर ट्राई करना, वो काफ़ी मैंने वो ट्राई किया था 11th 12th में। एंड अब ड्रॉप की बात करते हैं, ड्रॉप ईयर में मैं सजेस्ट करूंगा सबसे पहले अगर आप ड्रॉपर हो तो आपको कंसिस्टेंट रहना होगा, मतलब क्योंकि आपके पास एक ही साल है, आपको दोनों 11th 12th कवर करनी है एंड प्रीवियस ईयर पे बहुत फोकस करना है, क्योंकि आपने अगर अगर मैं अज्यूम करूँ 11th 12th अगर आपने अच्छे से अचीवन वगैरह तो प्रीवियस ईयर आप कर लोगे आराम से। और ड्रॉपर में ये भी है कि थोड़ा वैसा भी लगता है, डर लगता है कि हमने ड्रॉप किया है कि कहीं फिर ड्रॉप ना करना पड़े, मतलब इस चीज़ को मेरे को बहुत डर लग रहा था जब मैं ड्यूरिंग माय प्रिपरेशन। तो रिलैक्स रहना है, बस ये सोचना है, सीखना है हर पेपर से, जितने मॉक टेस्ट दे रहे हैं चाहे जो भी चीज़ कर रहे हैं उससे लर्न करनी है, और वरीज नहीं करनी एग्जाम में क्या होगा, ये जो एग्जाम में कम मार्क्स आ रहे हैं मॉक टेस्ट में मेन एग्जाम में का, उसकी वरीज नहीं करनी, बस ये सोचना है कि हमें सीखना है इन सब चीज़ों से कैसे करना है, क्वेश्चन आने चाहिए ऑलमोस्ट, ऐसा माइंड सेट हो, डेट्स इट। एक पॉजिटिव एटीट्यूड चाहिए, या पॉजिटिव, या राइट? या व्हाट रोल हैज पीयर टू पीयर लर्निंग प्लेड इन योर लाइफ एट एमबीबीएस एज वेल एज योर प्रायर स्टडीज? व्हाट व्हाट रोल पीयर टू पीयर लर्निंग, लाइक जब हम अपने पीयर सीनियर्स से सीखते हैं, तो या वो लाइक वो उन्होंने आपके लाइफ में क्या रोल प्ले किया है? लाइक क्या आपको लगता है कि पीयर टू पीयर लर्निंग इम्पोर्टेंट है अपने सीनियर से या फिर अपने फ्रेंड से सीखना ज्यादा अच्छा रहेगा? दे विल गिव यू सम एक्सपीरियंस अबाउट देयर लाइफ, लाइक दे आर प्रिपेयरिंग, सो मैंने ये किया मैंने ये किया, दे विल गिव यू देयर एक्सपीरियंस एंड ओवरऑल इट्स अप टू यू हाउ डू यू डू लाइक। सो व्हाट आई थिंक इज दैट कि मतलब आई हैवंट एक्सपीरियंस लाइक सीनियर क्या, मतलब मेरे कॉन्टेक्ट नहीं थे सीनियर के, तो मेरे टीचर से मैंने वो करे थे एक्चुअली। इट्स ओके. सो लाइक व्हाट आर योर फ्यूचर प्लान्स? व्हाट इंटरेस्ट यू द मोस्ट? माई फ्यूचर प्लान्स आर नॉट वेरी लाइक वेरी सिंपल फ्यूचर प्लान, लाइक मैं डॉक्टर तो बनना ही है एक अच्छा जनरल, मतलब अभी सोच नहीं कौन सा बनना है, मैं सोच व्हाट आई एम थिंकिंग लाइक कि एमबीबीएस में पहले एक्सप्लोर करते हैं सारी फील्ड कैसी कैसी हैं एंड देन आई विल डिसाइड कि मुझे क्या करना है। आई हैवंट फिक्स्ड लाइक कि आई वॉन्टेड टू डू कार्डियोलॉजिस्ट एंड साइकोलॉजिस्ट साइकेट्रिस्ट एनीथिंग लाइक दैट, सो अभी फिक्स नहीं है। बाकी एज ए हॉबी तो मैं स्पोर्ट्स में आई डोंट लाइक सम काइंड ऑफ स्पोर्ट्स बट आई लाइक इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक लाइक पियानो, दैट्स इट। So, like, what do you like the most about the example app? या इट्स रियली नाइस एंड समवॉट क्वेश्चंस आर रियली गुड। Okay. So, like, what would be your message to the future NEET aspirants who want to walk the same path as you? आई विल सजेस्ट कि आगे देर विल बी लॉन्ग जर्नी अहेड, लाइक एमबीबीएस नहीं आके पता चलेगा कि सिलेबस बहुत वास्ट है, मतलब अभी सो बी प्रिपेयर कि हमें आगे और पढ़ना है, ऐसा नहीं है कि नीट क्लियर करने के बाद आगे बहुत इंजॉयबल है, या इंजॉयबल है लेकिन थोड़ा मतलब इंटरेस्ट और आएगा मतलब पढ़ाई करने में, क्योंकि सब्जेक्ट्स आर रियली लाइक फिजियोलॉजी बायोकेमिस्ट्री एंड दे आर लाइक वास्ट सब्जेक्ट, बट बी प्रिपेयर फॉर इट, फ्यूचर इज इन डॉक्टर प्रोफेशन, लाइक कि यू भी नर्ड ही जाएगा कैसे, मेरे सीनियर ने बताया ये चीज़, क्योंकि अच्छा, मैं जब स्टार्टिंग में एमबीबीएस में आया तो मैं थोड़ा वो हो गया था कि कैसे पढ़ाई करूँ इतना सब कुछ है, ऐसे तो एनसीईआरटी होती तो कर लेते हैं, मतलब थोड़ा एनसीईआरटी से लाइक किताबें हो, यहाँ पे बहुत सारी बुक्स है, फॉरेन ऑथर्स बहुत अच्छी होती हैं जब पढ़ रहा था मैं, और वही सब प्रिपेयर रहना मतलब आगे देर से लॉन्ग जर्नी। लाइक वी मस्ट बी वेरी वेल प्रिपेयर्ड बिफोर हैंड, राइट? या ओके. So with this, we come to an end of our interview. Thank you so much, Dr. Aditya Kumar Verma. It was a pleasure या talking to you. थैंक This यू, was very insightful, and we hope that the students must have learned a lot of things from this session and will surely implement all these tips and guidelines in their preparation. It was a very enlightening interview. Thank you for making time for the students today. We wish you all the very आई best for your वुड future. I also would say all the best to all the NEET aspirant because tomorrow is their exam, NEET exam. All the best. Don't stress, बस जब एग्जाम का क्वेश्चन, मैं एक चीज जो क्वेश्चन पेपर आए पेपर का, ऐसे सोचना कि पेपर बहुत इजी आएगा या पेपर बहुत टफ आएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना, जस्ट थिंकिंग अबाउट कि मैंने कितने ऐसे मैंने क्वेश्चंस करे हैं और आई विल सॉल्व दीज क्वेश्चंस,
थिंक इन ए परस्पेक्टिव ऑफ लाइक सॉल्विंग अ क्वेश्चन, नॉट इन लाइक कि इतने मार्क्स मेरे को स्कोर करने नीट में इतने करने का, इट विल फील्स यू प्रेशराइज कि मुझे इतना स्कोर करना पड़ेगा. जस्ट थिंक लाइक जब मेरा पेपर आया था बायो का, मतलब सॉरी नीट का पेपर आया था, तो सबसे पहले मैंने बायो के क्वेश्चन स्टार्ट करे थे, एंड देन मैंने केमिस्ट्री करी थी, एंड देन एंड में फिजिक्स करी थी मैंने. तो जब बायो का मैंने पेपर स्टार्ट किया था, तो मैं जब क्वेश्चन रीड करा तो मैंने मतलब 10 मिनट में मैंने 30 क्वेश्चन जब सॉल्व कर लिए, तो मेरे को बिलीव नहीं हो. मैं पहले थोड़ा डर गया, ऐसा आई वॉज स्कैर्ड कि इतने जल्दी कैसे क्वेश्चन सॉल्व हो गए ये. तो पेपर इजी आएगा, मतलब ऑलमोस्ट पेपर इजी आएगा, बट यू शुड एवरी क्वेश्चन लाइक कि थोड़े घुमा के आएंगे और उसको बस इंश्योर करना है कैसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं. एंड दैट इज वाई माई स्कोर इन बायो वॉज 345. बस इसलिए 3 क्वेश्चन गलत हो गए थे, लेकिन जस्ट थिंक इन दैट वे कि मुझे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं. यहाँ पे क्वेश्चन मेरे को मतलब आते हैं, मार्क्स के परस्पेक्टिव में सोचेंगे तो सिली क्वेश्चन, सिली मिस्टेक्स होने लगती हैं. Yeah, that's right.